नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग खबर आप समस्त को स्वागत। आज लघुचाप प्रभाव में पुणी 3 दिन प्रबल बर्षिब 23 रु 25 राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा संभावना करपाग विभाग। बालेश्वर समेत 4 जिला को जारी होती हाई अलर्ट आसूची पुणी प्रबल वर्षा। एथर उत्तर समेत उपकूल में प्रबल अति प्रबल वर्षा है। पश्चिमबंग समेत झारखंड और ओडिशार केतेक अंचल में अति प्रबल वर्षा नहीं चेतावनी जारी करपाग विभाग। तेज सुवर्णरेखार आसीथिबा बन्या कारण तलिया अंचल में देखा मिली भयंकर स्थिति। अधिकांश स्थान जलमग्न होता बेले 3टी ब्लॉक बन्या प्रभावित होता सूचना मिली। जलेश्वर ब्लॉक समेत भोगराई और बाल्यापाल स्थिति संगीन रही सूचना देछि विभाग। तलिया अंचल लोक स्थानांतर कर पुणी आउ एक लघुचाप आसुथिबारु झारखंड उपरे आगकू प्रबल वर्षा संभावना नहीं सूचना देछि विभाग। तेबे निश्चय जारी रखंतु कोन रही आज पाणीपाग को नहीं नुआ रिपोर्ट आसुथिबा लघुचाप क्षेत्र एबे केउठी रही और यह केउ आड़कू गति करछि से नहीं भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र कोन नुआ रिपोर्ट जारी करछि निश्चय जानिबा सह चैनल को सब्सक्राइब करंतु एवं शेयर करंतु। भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र मिलिथिबा सूचना अनुसार गत लघुचाप भली एथर लघुचाप मध्य म्यांमार उपकूल में सृष्टि होउछि। आगामी 24 घंटा मध्य पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी उत्तर पूर्व बंगोपसागर को प्रवेश करिवो। प्रभाव में आगकू प्रबल वर्षार सूचना देछि विभाग। आज उपकूल जिलार केतेक अंचल प्रबल वर्षा सांगकू बिजुली घड़घड़ी नहीं सतर्क सूचना जारी करछि पाणीपाग विभाग। एने येलो वार्निंग सह अधिकांश जिला को आज बिजुली घड़घड़ी सांगकू वज्रपात नहीं सतर्क करा जायछि। एवं सृष्ट लघुचापटी पूर्व केन्द्र बंगोपसागर पार्श्ववर्ती म्यांमार उपकूल वायुमंडल समुद्र पतन ठार 4.5 किलोमीटर 5.8 किलोमीटर उच्चतार सक्रिय रही सूचना देछि विभाग। आज यह अधिक घनीभूत होई लघुचाप परिणत होब और यार प्रभाव में आज उपकूल में लगी लगाण वर्षा। बालेश्वर समेत 4 जिले में देखा मिल आगामी 3 दिन मध्य प्रबल अति प्रबल वर्षा। तेज केउझर मयूरभंज बालेश्वर और भद्रक जिला को एने सतर्क कर पाणीपाग विभाग। तेज सृष्ट लघुचापर गतिपथ उत्तर ओडिशा तथा पश्चिमबंग गति कर सूचना रही जार प्रभाव में उत्तर उपकूल समेत उपकूल जिला विशेषकर पुरी ठारू बालेश्वर मध्य वर्षार सूचना देछि पाणीपाग विभाग और यार पार्श्ववर्ती जिलागुड़िक प्रबल वर्षा है। तेज आगामी 24 घंटा मध्य प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी होता जिला रही जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा भद्रक बालेश्वर मयूरभंज केउझर जाजपुर कटक और यार पार्श्ववर्ती जिलागुड़िक देखा मिल आज प्रबल वर्षा सांगकू बिजुली घड़घड़ी और वज्रपात।